F1 कार में ऐसा क्या है कि इसे हर कोई नहीं चला सकता। एक्चुअली F1 कार के ड्राइवर का रिएक्शन टाइम 0.2 सेकंड तक होता है और इतनी जल्दी रिएक्ट करने की आदत इनको बड़ी बड़ी मुसीबत से बचा लेती है। ये कार 0 to 100 लगभग 2 सेकंड में चली जाती है, जिससे कि इनकी बॉडी पर 5G तक का फोर्स बनता है, जिसे नॉर्मल इंसान सहन नहीं कर सकता। इस कार के टायर का टेम्परेचर लगभग 100 डिग्री सेल्सियस, एग्जॉस्ट का टेम्परेचर 1000 डिग्री सेल्सियस और कॉकपिट का टेम्परेचर 60 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है, जिससे कि पसीना बहने के कारण रेस के बाद ड्राइवर का वजन 3 से 4 किलो तक कम हो जाता है। इस कार के ब्रेक लगाने के लिए भी 100 किलो वजन जितना जोर लगाना पड़ता है। प्रैक्टिस कर करके इनकी गर्दन भी नॉर्मल इंसान से बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाती है, क्योंकि टर्न करते समय इनकी गर्दन भी काफी ज्यादा फोर्स झेलती है और इसका स्टीयरिंग भी बहुत हार्ड होता है, जिसे घुमाने में बड़े बड़ों के पसीने छूट जाते हैं।